तो आज मूड है मत पनीर बटर मसाला बनवा को। तो चलतु पनीर बटर मसाला बनवा। सर्वप्रथम मु कौन कली पनीर को स्क्वायर शेप रो शेप रे काटिदेली। ताकू कौन कली टिके तेल रे हल्का सा फ्राई कली। तापर कौन देखो लाइट ब्राउन कलर आसिला परे मु ताकू काढी दीतिली। काढला परे गोटे पैन रे मु नेथिली टमाटो टमाटो प्यूरी भी नहीं पारिबे। मु नेथिली टमाटो ताउडी भलो से फ्राई करथिली। तापर कौन करथिली मार्केट आनिथिली शाही पनीर मिक्स ताको 200 ml क्षीर सहित भलो से गोळे देइथिली। शाही पनीर मसाला निहाती दरकार ताकू भलो से मिल्क रे 200 ml मिल्क रे भल से गोळे देइथिली। तापर कौन जो टमाटो गरम होतला ताइरे से मिक्सटा पके देली। अपन देख पाछे केमती मिक्सटा देखा जाउची पूरा बटर मसाला फ्लेवर भी आस्तुला। एंड ताकू कोन कली हल्का सा टिके फ्राई करिया को छाड़ देली। तार टिके पानी पकेली पानी पके आउट टिके फ्राई कर देली। लो फ्लेम रे ताकू सेमती रखी देली। रखिला परे कोन कि पनीर जहा काटी थेली ता पनीर पके देली। पनीर पके आउट हल्का सा चोटू टिके बुली देली। लास्ट कोन कली फ्रेश क्रीम रे टिके ताकू गार्निशिंग कर देली। एंड हमरो पनीर बटर मसाला रेडी हो जाइथिला। चलंतु गरमा गरम पनीर मसाला खाइबा और देखिबा। बहुत टेस्टी थिला। एमती वीडियो पाए लाइक करंतु शेयर करंतु सब्सक्राइब करंतु। थैंक यू। जय जगन्नाथ।